तो सब गाइस के साथ वेलकम अनदर टू भाई मैं आज को वापस किंग व्लॉग 002। और भाई साहब ये है मेरा गांव में है भाई, ये है मेरा फर्स्ट स्ट्रीट व्लॉग। इसे हम व्लॉग मान सकते हैं 24th व्लॉग पार्ट 2। यस गाइस, ये है 24th व्लॉग पार्ट 2। और भाई साहब ये देखो हम कहाँ हैं, इतनी सुनसान में, और बज रहे हैं रात के 12। और ये देखो पूरा का पूरा सुनसान पड़ा है और हम यहाँ पे घूम रहे हैं। बट गाइस मज़ा भी तो आता है। और गाइस हम आ चुके हैं बाहर। हम गाइस स्कूटर पे आए हैं। ये गाइस स्कूटर की चाबी आ जाइए। चलने मिले हैं गाइस ये रहा हमारा स्कूटर। अली ऐसे पकड़। हाँ, स्कूटर पे चलने को पकड़ता हूँ लोग बनाते हुए ना। तो हेलो गाइस, अली का रोजा था आज, तो हम चलते हैं। क्या हुआ? उठ चलना क्या है बता ब्रूच के सरिटी हो जा आगे को। मोबाइल पकड़ा, बैठ तो भाई साहब ये रहा स्कूटर चालू है। अबे तो बैठ तो, जब ही तो बैठ दूंगा। चाहिए तो उठा दे। बैठ पकड़ियो, कोई छीन के ना बच्चा अंदर से रखियो। अबे ऐसे नहीं यार, मैं ऐसे रखूंगा ना, ऐसे थोड़ी, ऐसे तो। यूं रख और बिल्कुल दोनों हाथों से टाइट से पकड़ ले और अंदर करोगे, बस थोड़ा थोड़ा सा दिखाइए रोड। तो भाई जब हम चल रहे हैं भाई, अली के पापा को स्कूटर है लाओ ना, बस नहीं जाएगा। भाई अगर आप पापा को सब्सक्राइब मारिए। नहीं आगे चले कैमरा होता मैं नहीं कर हवा में। अबे भैया इधर को, जैसे मैंने बताया वैसे क्यों नहीं कर रहा तू? अंदर को रख दीजिए मोबाइल को। भाई साहब हम आ चुके हैं। ये पानी की बोतल के लिए जा रहे हैं। चिंता मत करना, ये कुत्ता सो रहा है। चिंता मत करना, ये चीकू डॉक्टर की दुकान है। चिंता मत करना, एडिटिंग कर। ये कुत्ते की दुकान है। भाई फोन मेरा कुत्ता जाएगा कि वर बंद कर बंद। ये हवाई तो बंद बज रही है। भाई साहब हम आ चुके हैं, तो करते हैं इस व्लॉग को एंड। गाइस ये है अजीम व्लॉग में आ जा। गाइस करते हैं इस व्लॉग को एंड। बाय।